हेलो गाइस, हम आए हैं डीमार्ट पे और अभी हम जा रहे हैं। चलो बिफोर शॉपिंग करते हैं। अरे काकू उधर गई, हम इधर आ गए। ओ माय गॉड, चलो चलो देखते हैं। गाइस यहाँ पे हम देख रहे थे पैंट और काका जी के लिए शर्ट, और शर्ट देखते हुए मुझे दिखे नीचे वहाँ पे बटवे। यार बटवे जिसको हम बोलते हैं पॉकेट, पॉकेट दिखे। पॉकेट तो बहुत सी दिखे लेकिन पैसे ही नहीं लेने के लिए। चलो चलते हैं। तो देखते हैं, काकू देखती है उधर शर्ट ड्रेस अपने लिए। मैंने कहा बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा है, ले लो, वेरी नाइस। और इधर नाइस, काकू तो घूमते जा रही है, घूमते जा रही है। उनके पीछे पीछे हम भी चलते जा रहे हैं, चलते जा रहे हैं। अच्छे अच्छे ड्रेसेस। ऐसे यहाँ पे हमारी गाड़ी अटक गई थी, वहाँ पे वायर था और वहाँ पे अटक गया था हमारी ट्रॉली। फिर हम साइड से निकले और ये क्या काकू कर रही शॉपिंग। और ये छोटे छोटे बैग्स है पिकल के। और मैं उधर बर्तन दिख रही थी, अच्छे बर्तन दिख रहे थे। फिर हम निकल गए गाइस बाहर। हमारी शॉपिंग हो गई थी और हम कर रहे थे काका जी का इंतज़ार। काका जी आने किस थे। और यहाँ पे देख रही थी छोटी सी बच्ची को। तो